करते हैं ड्राई कफ, जो इरिटेशन होती है गले में, उसके लिए क्या हम यूज कर सकते हैं। उसके लिए हम लोजेंजेस यूज करते हैं। पल्मोनॉल एक सिरप का नाम है, वही लोजेंजेस बनाता है, यानी एक टॉफिस जिसको सॉफ्टन के नाम से भी पहचाना जाता है। तो वो आपने चूसते रहना है, उससे भी आप जो है खांसी आपकी आराम आ जाएगा। अलबत्ता एक सिरप है हाइड्रोलिन डीएम, डी का मतलब ही यही है ड्राई, तो ये याद रखिएगा हाइड्रोलिन डीएम अगर आप लोग लेंगे तो उससे खुद ही जो है वो आपकी ड्राई कफ में आराम